हेलो फ्रेंड्स, आई मिस्टर मनोज। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि रेनी डे में डॉग और पपी कैसे क्या लेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, उसी के बारे में हम बात करेंगे क्योंकि बहुत तकलीफ होता है जो रेनी डे आता है। तो मॉर्निंग वॉक और इवनिंग वॉक में लेने के लिए बहुत तकलीफ होता है। तो अगर लेके जाते हो तो पपी को या डॉग को बुखार हो जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो उसी के बारे में बात करेंगे जो आपके काम में आएगा। तो ऐसा कुछ टिप्स मैं बताऊंगा आपको जो आपके काम में आएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो उसके बारे में हम बात करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, पहले आपको क्या करना है ना, डॉग जिस बेड में सोता है उसको क्लीन रखना है और ड्राई रखना है। ठीक है फ्रेंड्स, नहीं तो स्मेल होगा। बोलेंगे नहीं यार मेरा डॉग स्मेल कर रहा है, इसका बेड स्मेल हो रहा है। ठीक है, हमेशा उसका बेड क्लीन रखना। ठीक है फ्रेंड्स, डॉग और पपी पाँव को हमेशा क्लीन रखना। ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि ये प्रॉब्लम होता है जब भी रेनी डे में डॉग लेके जाते हो मॉर्निंग वॉक के लिए, इवनिंग वॉक के लिए, बाहर पुटी करने के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो क्या करते हैं ना, जब घर में आते हैं डॉग तो उसका कीचड़ लग जाता है पैर में। तो हम उसको वॉश करना है, चारों पैर को वॉश करना है रनिंग वाटर से, क्योंकि कीचड़ लगा हुआ होता है पैर में। ठीक है फ्रेंड्स, तो उसको वॉश नहीं करेंगे तो जब भी डॉग सोता है तो क्या करते हैं ना, उसको पैर को साफ करना लगता है। तो जितना भी जर्म है उसका अंदर जाएगा और डीवार्मिंग प्रॉब्लम होगा और हेयर फॉल होगा, और हेयर फॉल होगा तो स्किन प्रॉब्लम होगा और डॉग स्मेल भी करेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसलिए जब भी लेके आते हो तो चारों पाँव को रनिंग वाटर से साफ करना है और सूखे कपड़े में इसको पोंछना है। ठीक है फ्रेंड्स, ये हमेशा याद रखना है। थर्ड में क्या करना है, डॉग की आई और ईयर हमेशा कॉटन में वॉश करना है। ठीक है फ्रेंड्स, और रेनी डे में क्या करना है, बॉयल वाटर पपी को देंगे तो अच्छा होगा और डॉग के लिए भी अच्छा होगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये तो और बुखार नहीं होगा और डॉग भी अच्छा रहेगा, हेल्दी रहेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो रेनी डे के लिए बॉयल वाटर अच्छा है, अगर आप दे सकते हो तो अच्छा होगा। ठीक है फ्रेंड्स, डॉग जहाँ पे रहता है तो उसी जगह में खाना और पानी ये दोनों देना नहीं चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, लोग क्या करते हैं पता नहीं होता, मुझे टाइम नहीं है, वहाँ पे खाना दे देते हैं, पानी दे देते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो क्या होता है ना, डॉग जब खाना खाता है और पानी पीता है तो उस एरिया बस प्लेस अलग टाइप का स्मेल होता है। तो रेनी सीजन में क्या करना है, वहाँ पे पानी नहीं देने का और खाना भी नहीं देने का। ठीक है, तो अच्छा रहेगा। डॉग और पपी जिस प्लेस में आप रखते हो तो ठीक है फ्रेंड्स, तो उस प्लेस से उसको खाना मत दो और पानी मत दो, पानी के कांटेक्ट से दूर रखना है। ठीक है, नहीं तो अलग टाइप का स्मेल होगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपको याद रखना है। फ्रेंड्स, अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।